मैं यूपी के गोरखपुर शहर से हूँ, तो उसी पे 2 लाइन लिखी है। जिंदगी का हर पन्ना तुम्हें बारीकी से समझाएंगे, जिंदगी का हर पन्ना तुम्हें बारीकी से समझाएंगे। आओ कभी हमारे शहर तुम, आओ कभी हमारे शहर तुम, गोरखपुर का गोरखनाथ और रामगढ़ ताल घुमाएंगे। उसका नाम तो जुड़ा है मेरे नाम के साथ, उसका नाम तो जुड़ा है मेरे नाम के साथ, इस रिश्ते को कोई नाम नहीं दे पाता। मोहब्बत तो उसे भी बेइंतहा बेहिसाब थी, मोहब्बत तो उसे भी बेइंतहा बेहिसाब थी मुझसे, पर अफसोस मोहब्बत को इस अंजाम नहीं दे पाता, पर अफसोस मोहब्बत को अंजाम नहीं दे पाता। वो कहती है जान जान, वो कहती है जान जान अक्सर तन्हाई में, वो कहती है जान जान अक्सर तन्हाई में, मुझे मैं हूँ जान उसी का, पर ये सिर सरेआम नहीं दे पाता। जिम्मेदारियाँ हैं मोहब्बत के कंधों पर बहुत, जिम्मेदारियाँ हैं मोहब्बत के कंधों पर बहुत। वो मिलने तो आती है, वो मिलने तो आती है, पर मैं उसे एक साम नहीं दे पाता। मन की डोर ने बांध रखा है, मन की डोर ने बांध रखा है हमें एक दूजे से, इस बंधन को विवाह का उपनाम नहीं दे पाता। बहुत मुश्किल से करता हूँ तेरी यादों का कारोबार, मुनाफा तो कम पर गुजारा हो ही जाता है उससे बिछड़ने के बाद। जो टूट गया वो सपना था, मेरे करीब रहने वाला हर एक शख्स अपना था। जो टूट गया वो सपना था, मेरे करीब रहने वाला शख्स कहाँ मेरा अपना था। मैंने वो चुना जिसे ज़माने ने ठुकराया, मैंने वो चुना जिसे ज़माने ने ठुकराया, पर वो भी वही निकला ज़माने ने जो बताया। इसमें कसूर मेरा अपना था, इसमें कसूर मेरा अपना था। वो साथ देती तो मैं बदल देता मेरे अपनों का ख्यालात, वो साथ छोड़ गया इससे गुरूर मेरा अपना था। मेरी हंसी छीनकर आंखों में पानी भर दिया, मेरी हंसी छीनकर आंखों में पानी भर दिया, वो समझी मोहब्बत में ये मेरा हक अपना था। रिश्ते नाते वफादारी और ईमान सब कहने की बातें हैं, मुझे कहने वाला बदनाम वो शख्स अपना था। जो टूट गया वो एक सपना था। कभी हर पल बेपरवाह सी रहा करती थी, ये लाइन मैंने मेरी बहन के ऊपर लिखा था। उसकी शादी हो चुकी है तो मैंने उसको घर के देखते हुए मैंने लिखा है। कभी हर पल बेपरवाह सी रहा करती थी घर में, कभी हर पल बेपरवाह सी रहा करती थी घर में, अब हर पल की खबर रखती है वो, अब हर पल की खबर रखती है वो। बेटी से बहू तक के सफ़र में कितना बदल गई है वो, बेटी से बहू तक के सफ़र में कितना बदल गई है वो। कभी बेवजह ही लड़ जाती थी घर में, कभी बेवजह ही लड़ जाती थी घर में, अब वजह होते हुए भी चुप सी रहती है वो, अब वजह रहते हुए भी चुप सी रहती है वो। बेटी से बहू तक के सफ़र में कितना बदल गई है वो। कभी अधिकतर जिम्मेदारियों से अनजान रहा करती थी घर में, कभी अधिकतर जिम्मेदारियों से अनजान रहा करती थी घर में, अब हर जिम्मेदारियों को बेखूबी निभाती है वो। बेटी से बहू तक के सफ़र में कितना बदल गई है वो। कभी कछुए की चाल से काम करती थी घर में, कभी कछुए की चाल से काम करती थी घर में, अब खरगोश की चाल से काम करती है वो। बेटी से बहू तक के सफ़र में कितना बदल गई है वो। कभी सच को भी बहाना समझती थी घर में, कभी सच को भी बहाना समझती थी घर में, अब बहानों की भी सच समझने लगती है वो। बेटी से बहू तक के सफ़र में कितना बदल गई है वो। हर वक्त नया चेहरा, हर वक्त नया वजूद, इंसान ने आईने को हैरत में डाल दिया है। पहले उलझते थे हर बातों पे, अब खामोशी से हार मान लेते हैं। कुछ हादसों ने मुझे समझदार बना दिया है, कुछ हादसों ने मुझे समझदार बना दिया। वैसे तो अपनी राह पर बिल्कुल सही हूँ मैं, वैसे तो अपनी हर राह पर बिल्कुल सही हूँ मैं, इल्ज़ाम यह है कि आपके मुताबिक नहीं हूँ मैं। और एक है, सादगी का ज्ञान सभी लड़के देते हैं, पर चाहिए लाल लिपस्टिक वाली ही सबको। और एक लिखा है डॉक्टर हरिओम पानवार जी ने, उनका लिखा हुआ है, कुछ लाइनें हैं, लास्ट लाइन है।
मैं आदना सा कलमकार हूँ घायल मन की आशा का। मैं आदना सा कलमकार हूँ घायल मन की आशा का, मुझको कोई ज्ञान नहीं छंदों का परिभाषा का। जो यथावत में दिख रहा है उसको लिख देता हूँ, जो यथावत दिख जाता है मैं उसको लिख देता हूँ। कोई निधन चीख रहा है मैं उसको लिख देता हूँ। मैंने भूखों को रातों में तारे गिनते देखा है। मैंने भूखों को रातों में तारे गिनते देखा है। मेरे भूखे बच्चों को कचरे में खाना चुनते देखा है। मैंने भूखे बच्चों को कचरे में खाना चुनते देखा है। मेरा वंश निराला का है स्वाभिमान से जिंदा हूँ। मेरा वंश निराला का है स्वाभिमान से जिंदा हूँ। निर्धरता और काले धन पर ही मैं शर्मिंदा हूँ। मैं शबनम चांद के गीत नहीं गाता, अभिनंदन वंदन के गीत नहीं गाता। दरबारों के सत्य बिताता फिरता हूँ, काले धन का तथ्य बताता फिरता हूँ। जहाँ हुकूमत का चाबुक कमज़ोर दिखाई देता है, जहाँ हुकूमत का चाबुक कमज़ोर दिखाई देता है, काले धन का मौसम आदमखोर दिखाई देता है। काले धन का मौसम आदमखोर दिखाई देता है। जिनके सर पे राज मुकुट है, जिनके सर पे राज मुकुट है वो सरताज हमारे हैं। जो जनता से निर्वंचित हैं नेता आज हमारे हैं। इसलिए अब दरबारों से केवल एक निवेदन है, काले धन का लेखा जोखा देने का आवेदन है। थैंक यू।